बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, उर्दू स्टार पर हम आपको खुशामदीद कहते हैं। छींक कभी भी किसी भी वक्त अचानक आ जाती है। इसके हवाले से कई लोग ये समझते हैं कि ये दर हकीकत जरासीम फैलाने का एक जरिया है, और ऐसा समझना कुछ गलत भी नहीं है, क्योंकि बहुत सारे बैक्टीरिया और वायरस इस छींक के साथ जिस्म से बाहर आते हैं, जो कि इर्द गिर्द बैठे हुए लोगों के लिए खतरनाक साबित हो सकते हैं। मगर ये छींकने वाले शख्स के लिए एक नेमत होती है। इसी वजह से छींक के बाद अल्हम्दुलिल्लाह कहने का हुक्म मौजूद है। छींक क्या है? ये हमारे जिस्म का एक मुदाफ़ियाती निज़ाम है, जिसका बराह रास्त ताल्लुक हमारे एसाब से होता है, जो कि जिस्म में मुज़रे सेहत अज्जा के सांसों के जरिए दाखिल होने के सबब एक मुदाफ़ियाती पैगाम जारी करते हैं, जिसके सबब वो तमाम अज्जा तेज सांसों के साथ छींक की सूरत में हमारे जिस्म से बाहर खारिज हो जाते हैं। छींक के क्या फ़ायदे हो सकते हैं? ये हमारे जिस्म के लिए इस हवाले से बहुत फ़ायदा मंद होती है कि वो तमाम जरासीम जो हमारे सांस के साथ हमारे जिस्म में दाखिल होकर हमारे फेफड़ों तक मुंतकिल होकर हमें बड़ी बीमारियों में मुब्तला कर सकते हैं, छींक के साथ जिस्म से खारिज हो जाते हैं और हमें बड़ी बीमारियों से बचाते हैं। छींक आने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह कहने की साइंसी वजूहात एक मुसलमान की हैसियत से हदीस की रूह से छींकने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह कहना चाहिए। अब जदीद साइंसी तहकीकात से भी ये बात साबित हो चुकी है कि छींक दर हकीकत वो नेमत है जिसके आने के बाद हमें अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। छींक वो अमल है जिसके सबब 1 लाख तक जरासीम एक वक्त में हमारे जिस्म से निकल जाते हैं। छींक के सबब इंसानी सर में मौजूद जरासीम बुखारात की सूरत में निकल जाते हैं, जिससे उनके इन्फेक्शन का खतरा भी टल जाता है और दिमाग हल्का फुल्का हो जाता है। खतरनाक जरासीम फेफड़ों में दाखिल नहीं हो सकते। इससे कबल ही छींक के सबब जिस्म से खारिज हो जाते हैं। दिमाग ताजगी महसूस करता है, नाक खुल जाता है और सांस लेने के अमल में आसानी हो जाती है। छींक के अमल के दौरान कुदरती तौर पर आंखें बंद हो जाती हैं, जिससे आंखों की खून की नालियों पर दबाव पड़ता है और उसमें मौजूद गर्दो गुबार साफ हो जाता है।